दोस्तों अगर आपके पास Redmi या Xiaomi का डिवाइस है और उस डिवाइस में जो डुअल स्पीकर है उसकी आवाज काफी लो हो चुकी है तो इसको कैसे फिक्स कीजिएगा, और अगर आपका स्पीकर में आवाज काफी कम हो चुका है तो उसको कैसे बूस्ट कीजिएगा वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको एक सेटिंग करना है, इसके लिए आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। देन नीचे में जाइएगा तो एक ऑप्शन आपको देखने मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने में नीचे में जाइएगा तो एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर स्पीकर का, इस पे आप टैप करें और टैप करने का ये ऑप्शन देखने मिलेगा, इस पे टैप करना है और टैप करने के बाद आपको गॉट इट पे क्लिक कर देना है। और गॉट इट पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा एक आपको यहाँ पे वॉइस सुनने को मिलेगा और उसके बाद जो भी आपका यहाँ पे स्पीकर है उस स्पीकर को इस प्रकार से आपको क्लीन कर लेना है। तो जो भी डस्ट इसमें भरा हुआ रहेगा वो डस्ट आपका यहाँ पे क्लीन हो जाएगा। तो पहला प्रोसेस आपको ये कंप्लीट करना है और ये आपको 2 से 3 बार इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है। ये प्रोसेस दोस्तों जैसे आप यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं, कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है और बैक होने के बाद अब आपको जाना है एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन में। देन आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको हीयरिंग वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप चले जाएं और यहाँ पे जाने के बाद ऑटो बैलेंस वाला ऑप्शन देखने मिलेगा। अगर ऑडियो आपका लो आ रहा है तो ये आपका यहाँ पे सही तरीके से सेट नहीं होगा, तो सिंपली क्या करना है इसको आपको बीच में इस प्रकार से सेट कर लेना है। तो दोनों में आपको स्पीकर में सेम साउंड सुनने को मिलेगा। अगर आपका यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट करता है तो एक में आपको थोड़ा सा कम और दूसरा में आपको ज्यादा सुनने को मिलेगा, और दोनों में अगर आपको बराबर यहाँ पे ऑडियो चाहिए तो आपको मोनो ऑडियो को ऑन कर लेना है। उसके बाद देखिएगा तो दोनों स्पीकर में आपको सेम साउंड सुनने को मिलेगा। पर यहाँ पे क्या होगा कि आपको स्टूडियो स्पीकर का मजा नहीं आएगा, पर साउंड का आपको दोनों में बूस्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताएं।